सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ टिप्स इन हिंदी चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारे नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पर जिसका नाम है हेल्थ टिप्स इन हिंदी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो से, जिसमें हम आपको बताएंगे कि बच्चों को सर्दी जुकाम की दवा देने से पहले जरूर करें ये काम, मिलेगा पूरा आराम। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन जरूर दबा लेना, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में। मौसम बदलने के साथ ही सर्दी जुकाम और वायरल इन्फेक्शन की समस्या होने लगती है। खासतौर पर बच्चे इसकी चपेट में आसानी से आ जाते हैं, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम कमजोर होता है। आमतौर पर हल्के कोल्ड या कफ की समस्या में लोग बच्चों को दवाएं भी दे देते हैं, लेकिन दवाओं का उपयोग करते समय बड़ी बुद्धिमानी से इन्हें चुनें और क्या करना है और क्या नहीं इसका पूरा ख्याल रखें। दवा देने से पहले बरतें ये सावधानियां। दवा के ऊपर लिखी सावधानी पढ़ें। हमेशा सभी ओवर द काउंटर मिलने वाली इस तरह की दवाओं पर तथ्यों वाला लेबल पढ़ें और सभी खुराक निर्देशों का सावधान के साथ पालन करें। उम्र के अनुसार दें बच्चों को दवा। केवल अपने बच्चों की उम्र के लिए उपयुक्त उत्पादों का ही उपयोग करें। साथ ही केवल अपने बच्चे के लक्षणों का उपचार करने वाली दवा दें। अतिरिक्त दवाएं बिल्कुल न दें। मापने वाले चम्मच का प्रयोग करें। दवा देने के लिए मापने वाले चम्मच या कप का ही प्रयोग करें जो कि दवा के साथ आते हैं, या फिर उन दवाओं को मापन के लिए विशेष रूप से बनाए गए बर्तन का ही प्रयोग करें। क्या न करें, कभी भी 20 साल से कम उम्र के बच्चों को एस्पिरिन या एस्पिरिन युक्त दवा नहीं देना चाहिए। इसके अलावा बच्चों को कभी भी नींद लाने के लिए दवाएं नहीं देना चाहिए। कभी भी अपने बच्चे को एक ही समय में एक जैसी 2 दवाएं एक साथ नहीं देनी चाहिए। बच्चे बड़ों को देखकर सीखते हैं, इसीलिए इन सभी बातों को अमल में लाकर बच्चों के सामने एक अच्छा उदाहरण पेश करें। अपने हाथों को हमेशा साबुन और पानी से करीब 20 सेकंड तक बार बार धोएं। ये कई तरह के सामान्य संक्रमणों को रोकने के लिए सबसे बढ़िया उपाय है। यदि ये उपलब्ध नहीं है तो हाथों को धोने के लिए एक सैनिटाइजर का प्रयोग किया जा सकता है। खांसते या छींकते समय अपने मुंह और नाक को ढकने के लिए रुमाल या टिश्यू पेपर का प्रयोग करना चाहिए। यदि टिश्यू पेपर नहीं है तो अपनी कोहनी को मुंह के आगे रखकर खांसना या छींकना चाहिए। अपनी आंखों, नाक और मुंह को मत छुएं, क्योंकि वायरस इसी तरह फैलता है। यदि संभव हो तो जिन लोगों को फ्लू की बीमारी हो उनसे दूरी बनाए रखें। रोगी व्यक्ति से करीब 6 फीट की दूरी बनाए रखें। दरवाजों के हैंडल, रिमोट कंट्रोल, कंप्यूटर का कीबोर्ड जैसी चीजों के बाह्य भागों को साफ रखना चाहिए। मरीज जब तक ठीक नहीं हो जाता है तब तक उससे दूरी बनाए रखें। फ्लू जैसी बीमारी से पीड़ित परिवार के किसी भी सदस्य की देखभाल के लिए घर में एक अलग ही कमरे की व्यवस्था करें। यदि बच्चा फ्लू के जैसी कोई बीमारी से पीड़ित हो तो उसकी घर पर ही देखरेख करें। संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए बच्चे को अन्य लोगों के संपर्क में आने से बचाएं। वायरल संक्रमण से बचाव के लिए टीका लेने के लिए प्रोत्साहित करें। आपके बच्चे को उसका बुखार ठीक होने के बाद कम से कम 24 घंटों के लिए घर पर ही रखें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक करें, ताकि हम रोज आपके लिए ऐसी रोचक जानकारियां लाते रहें। और इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर करें, ताकि उन्हें भी इस जानकारी का फायदा मिल सके। अगर आपको इस वीडियो में कोई कमी लगे या आप कोई सुझाव देना चाहे तो हमें कमेंट करके बताएं। और हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।